हाय व्यूअर्स, इस वीडियो में बात करेंगे कोसोम ई सिरप के बारे में कि इसको किस वक्त इस्तेमाल कर सकते हैं। इस सिरप को आप बलगमी खांसी में, सांस लेने में दुश्वारी हो, गले की सोजिश में, सांस की नली की इंफेक्शन, बलगम को पतला करना और सर्द खांसी के अलामात को ख़त्म कर देता है। ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है। जब भी अगर बलगमी खांसी है तो इस सिरप को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और मज़ीद इंफॉर्मेशन के लिए ज़रूर फॉलो करें। थैंक्स।